अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज हम सगिया मंडी आए हैं कुछ जानवर ख़रीदने थे, तो मैंने सोचा कि व्लॉग स्टार्ट कर लेते और आपको भी विज़िट करवाएं, मंडी आपको भी दिखाएं। कुछ खूबसूरत जानवर हैं, तो वीडियो कंप्लीट देखें ताकि और इन्जॉय करें इसे। तो चलते हैं टाइम जाके बगैर वीडियो की तरफ चलते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत तरीके से पंजाबों वालों ने मंडी सजाई हुई है। देखें कि पंडाल बहुत अच्छी तरीके से सजा हुआ है, टेंट वगैरह लगे हुए हैं और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जानवर है इनके पास। ये जो आपको वीडियो में नज़र आ रहा है ये भी बहुत ही खूबसूरत जानवर है, बहुत ही मोटा ताज़ा है बहुत ही खूबसूरत है, ब्राउन कलर में है जी। ये भी बहुत प्यारा जानवर है, इसकी सजावट बहुत ज़्यादा की गई है। बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे रोज़ाना बहुत ज़्यादा लोग देखने आते हैं, बहुत से लोग यहाँ पे देखने आते हैं। जैसे कि मेरे जैसे लोग जिनको इन चीज़ों का शौक़ है, पसंद करते हैं, तो वो देखते हैं और खुश होते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जानवर है इनके पास, बहुत प्यारे तरीके से इन्हें संभाला गया, इनकी केयर की गई है। और पूरी मंडी में इस तरह के जानवर किसी और जगह पे नहीं है जैसे यहाँ पर है। माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं, ये देख सकते हैं। वीडियो में शायद आपको इतना ख़ास पता ना चल रहा हो, लेकिन जब आप रियल में देखें तो पता चलता है कि वाकई यार कोई चीज़ है, बहुत ही खूबसूरत है। ये जी स्पेशल नस्ल है, इसे टाइगर भी कहते हैं क्योंकि इसकी स्किन जो है वो कुछ टाइगर जैसी है, बहुत यूनिक है। ये हर जगह पे अवेलेबल नहीं है, किसी किसी फार्म पे आई है। ये माशाल्लाह देखें इसका कद वगैरह कितना अच्छा है। ये जी छतरा भी है इनके पास, बहुत ही खूबसूरत गजला। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। माशाल्लाह।